Right. So now coming back to the morphology chapter. Yesterday we completed the flower and the structure and the various worlds of the flower and their terminologies. Now today we are going to start with the terminology of the prominent flower. Firstly, for the flower, what are the terms? First is complete and incomplete. A flower can be complete or incomplete. What do you understand by a complete flower? Yes. Raise up your hands. Yesterday I told you to study this beforehand for the terms. Raise up your hands for complete and incomplete. What do you understand by this? No hands? Very bad. That means you people are not preparing at home. Complete means in which all four worlds are present. Okay, if the number of worlds, that is four, is there, so it is a complete flower. Incomplete means if any one is missing, any one jo missing hoga, 4 minus 1 matlab any one jo missing hoga wo ya to male reproductive part hoga ya wo female reproductive part hoga. Theek hai, petal sepal jo hain wo missing nahi honge, agar wo undifferentiated hai to bhi wo incomplete kehlayega. Theek hai, zyada tar flowers jo hote hain unisexual wale wo yahan pe ek missing part rakhte hain, charo worlds present nahi hote, char mein se ek miss ho jata hai. And that is mostly, most commonly, it is the reproductive part. Okay, जो non-essential parts हैं, वो सारे parts इसमें अगर in case अगर वो differentiate नहीं हो पाते, जैसे onion है, उसमें भी हम इसको incomplete ही बोलेंगे, क्योंकि petals sepal नहीं है, sepals हैं, ठीक है? So three whorls there. So if it is missing one whorl, then that means one type of the part of a flower is missed. Then that is called as an incomplete flower. Okay. Next is bisexual and unisexual flowers. A flower can be bisexual or unisexual. What is the other name used for or other term used for bisexual? In plants, what is the other name used for bisexual in plants? Yes. अब हो गया ना confused जब मैंने in plants लिख दिया साथ में. Yes, Anji Khyati. Okay, tell me. Monoecious. Monoecious, very nice. This is bisexuals, also called as monoecious. Monoecious, right? यहाँ पे आप लोगों ने याद रखना है ये दोनों terms anti हैं. Mono means single, bi means two. ठीक है? लेकिन they mean the same. दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है ना. मोनो का मतलब सिंगल होता है, बाय का मतलब तो टू होता है, पर ये दोनों कंट्रारी टू वन अनदर हम लोग इसको यूज कर रहे हैं इन अ सिमिलर मीनिंग. ठीक है, अब बाइसेक्सुअल का टू रिप्रेजेंट क्या कर रहा है यहाँ पे? टू स्टैंड्स फॉर बोथ द मेल एंड द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स. ओके, मतलब एंड्रोशियम गाइनोशियम दोनों एक ही फ्लावर के अंदर है. ठीक है, तो बाइसेक्सुअल टर्म यूज करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ द जो हमारे पास पार्ट्स ऑफ फ्लावर है. ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स ऑफ फ्लावर के बेसिस पे हम इसको बोलेंगे दिस इज बाइसेक्सुअल. ऑन द बेसिस ऑफ द थैलस, मतलब एक ही थैलमस के ऊपर दोनों बेयर अप होते हैं तो वो बाइसेक्सुअल है, जब आप दो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की बात करें. लेकिन जब थैलस एक है तो उसके लिए मनोशियस यूज कर रहे हैं, है ना? दोनों के लिए थैलस एक है, चीज वही है, मतलब वही है, लेकिन यहाँ पे टर्म्स यूज दोनों की डिफरेंट है. सो दिस इज ओनली वन थैलस, दैट इज both the male and the female reproductive organs are born up on the single thalli. ठीक है, that is monoecious condition. Getting? Okay. Next is opposite to this, the term used is dioecious. Now, why I specified here only for plants? Is there any term different which is given in animals? हाँ जी. Is there a term different? Different term which is given for the same condition in animals. If yes, then tell me the term. Anji, is there any other term which is also added for the same condition but in animals? No answer. For the animals, we use the term hermaphrodites. We use the term hermaphrodites. Okay,
इट्स अ हर्मेफ्रोडाइट फॉर एनिमल्स, लाइक अर्थवॉर्म इज अ बाइसेक्सुअल एनिमल, इट इज अ हर्मेफ्रोडाइट. ओके, वाई आई स्पेसिफाइड देयर फॉर प्लांट्स, दैट इज मोनोशियस. एनिमल्स में भी यूज करा जा सकता है मोनोशियस, बट ज्यादातर मोनोशियस जो है वो थैलस बेस्ड प्लांट्स में यूज किया जाता है. ऐसे ही हर्मेफ्रोडाइट जो टर्म है, हो सकता है बाइसेक्सुअल के लिए प्लांट्स में कोई मेंशन कर दो, बट ज्यादातर इट इज यूज इन द एनिमल्स. ठीक है, क्योंकि मीनिंग सेम होते हैं, एंड कई बंदे अनोइंगली यूज कर भी देते हैं इन द क्वेश्चन पेपर. ठीक है, जस्ट टू कंफ्यूज द पीपल, जस्ट टू चेक योर जनरल नॉलेज. तो ये टर्म्स आपको क्लियर होनी चाहिए, राइट. कमिंग टू दिस, नेक्स्ट इज अ डायोशियस कंडीशन. सो व्हाट इज दिस डायोशियस कंडीशन? दैट इज हैविंग अ यूनिसेक्सुअल. यूनी का मतलब और डाई का मतलब, फिर से दो अलग अलग मीनिंग्स है. यूनि मीन्स सिंगल. वॉट सिंगल? रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सिंगल, दैट इज ईदर अ मेल और अ फीमेल. ठीक है, एक एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा, दोनों नहीं होंगे. ठीक है, यूनि मीन्स ऑन द बेसिस ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. डायोशियस मीन्स दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ थैलस. दिस हैज टू थैलाई. फॉर बेयरिंग द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट देयर इज वन थैलस डिफरेंट, फॉर फीमेल पार्ट देयर इज अनदर थैलस डिफरेंट. सो दो अलग अलग फ्लावर्स होते हैं, अलग अलग थैलस होते हैं. गेटिंग? ओके, सो दैट इज द टर्म यूज फॉर डायोशियस. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज, आफ्टर दिस द टर्म इज फॉर सिमेट्री, दैट इज इधर एक्टिनोमॉर्फिक और जाइगोमॉर्फिक. एक्टिनोमॉर्फिक और जाइगोमॉर्फिक. हाँ जी, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म्स एक्टिनोमॉर्फिक एंड जाइगोमॉर्फिक? दैट इज रिलेटेड टू द सिमेट्री. इफ इट इज रेडियल सिमेट्री देन विच वन इज इट? एक्टिनोमॉर्फिक. वेरी गुड. सो दिस इज रिप्रेजेंटिंग द एक्टिनोमॉर्फिक रिप्रेजेंट्स रेडियल सिमेट्री. मीन्स राउंड अबाउट में आप जिधर से मर्जी इसको कट करें, ये ऑलवेज आपको सिमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन देगा. जैसे हमारा पिटूनिया फ्लावर था, प्रैक्टिकल में देखा था ना, मैंने आपको बोला था कि दो पेटल्स के बीच में से भी टेयर कर सकते हो, है ना, या एक ही सिंगल पेटल के बीच में से कर सकते हो, बिकॉज दे आर प्रोवाइडिंग सिमेट्री, है ना. तो ये क्या है, अगर आप एक ही पेटल के बीच में से सेंटर में से ऐसे कट करते, टू एंड हाफ ऑन वन साइड, टू एंड हाफ इक्वल ऑन अनदर साइड. ठीक है, ऐसे ही आपका पूरा फ्लावर अंदर तक पूरा सिमेट्रिकल शो होता. ठीक है, सो ये क्या है, एक्टिनोमॉर्फिक, दैट इज कट अलोंग एनी प्लेन, इट प्रोवाइड्स अ सिमेट्रिकल व्यू, इट इज एक्टिनोमॉर्फिक. बट जाइगोमॉर्फिक क्या है, दैट इज कट अलोंग ओनली वन एक्सिस, इट प्रोवाइड्स अ सिमेट्री ओनली अलोंग वन एक्सिस, लेफ्ट राइट सिमेट्री आएगा. ठीक है, तो इसके लिए कुछ लोग इस तरह परसेंटेज साइन भी डालते हैं, प्लस साइन भी डालते हैं. सो बोथ वेज इट इज करेक्ट. ठीक है, बट दिस प्लस साइन हैज दिस लेंथ एज टॉल. ठीक है, ये प्रॉपर मैथ वाला प्लस ऐसा नहीं आएगा आपको, दिस इज प्रॉपर प्लस, मतलब जीसस क्राइस्ट वाला प्लस. ओके, सो दिस इज एक्टिनोमॉर्फिक एंड जाइगोमॉर्फिक, राइट. एनी कंफ्यूजन इन एनी टर्म्स? और इसमें क्या आएगा, और कौन कौन सी टर्म्स हैं? सिमेट्री आपकी होगी, ए सिमेट्रिकल टर्म्स भी यूज होती हैं. ए सिमेट्री मीन्स दैट इज नॉट शोइंग एनी सिमेट्री, दैट इज विदाउट सिमेट्री. अगर सिमेट्री है तो इन दोनों में से, नहीं तो ए सिमेट्री मीन्स नॉट हैविंग एनी सिमेट्री. देन इज पेंटामेरस, ट्राइमेरस एंड टेट्रामेरस टर्म्स. ट्राइमेरस मेरस टर्म्स क्यों लेते हैं हम? दिस इज ट्राइमेरस, टेट्रामेरस और पेंटामेरस. मतलब क्या है, एज द फर्स्ट सुफिक्सेस, सॉरी प्रीफिक्सेस हेयर, दे आर शोइंग द नंबर काउंट. ट्राई मीन्स थ्री, टेट्रा मीन्स फोर, पेंटा मीन्स फाइव, मैरस मीन्स मल्टीपल. ओके, सो दिस इज मल्टीपल ऑफ, लाइक लेट्स से इफ दे आर इन अ फ्लावर, इट इज ट्राइमेरस. ठीक है, जैसे एलियम सेपा होता है अनियन का, लिलिएसी फैमिली में बना हुआ है, आप देख लेना. That is trimerous. Being trimerous, all the whorls of this flower will be showing either three units or the multiple of three units. जैसे तीन petal हैं, तीन sepal हैं, फिर उसके बाद आप कह लो कि nine androsiums हैं. ठीक है, तो ये क्या है, either three or multiple of three. That kind of a flower will be called as trimerous. Either five units or multiple of five. जैसे China rose है, China rose देखा आपने, hibiscus देखा है,
उसमें पांच पेटल्स हैं, पांच सेपल्स हैं, ऊपर स्टिग्मा भी देखेंगे तो पांच है, पेंटा कार्पिलरी, ठीक है, जो जो उसका बीच में से वो निकलता है ना स्टेमिनल ट्यूब, उसके बिल्कुल टिप पे देखना, ठीक है, फाइव स्टिग्मेटिक नॉब्स नजर आएंगे, ठीक है, दैट इज बिकॉज इट इज पेंटामेरस, राइट, बट उसके एंथर्स बहुत सारे हैं। अब अगर आप उनके कले कले फिलामेंट्स को काउंट करोगे, इट विल बी समवेयर नियर टू मल्टीपल ऑफ फाइव ओनली, गेटिंग, सो इफ इट इज द फ्लावर शोइंग द वेरियस पार्ट्स इन द काउंट ऑफ थ्री और मल्टीपल ऑफ थ्री, फोर और मल्टीपल ऑफ फोर, फाइव और मल्टीपल ऑफ फाइव, दीज टर्म्स आर यूज, गेटिंग, नेक्स्ट इज द टर्म यूज फॉर ब्रैक्ट्स प्रेजेंस, दैट इज ब्रैक्टिएट और ई ब्रैक्टिएट, what is this bract now, bract is I told you a small extra apart from the calyx but a small extra leafy structure just at the base of the flower, theek hai, jaise ye hamare paas twig hai, peduncle wo jo kehte hain aap iska flower ka hai, theek hai, this is the petiole of a flower and over it there is a whorl of the sepals, kuch is tarah se ye sepals ka whorl hai, theek hai, beech mein se uske ye flowers hain, ye petals jo hain wo arranged something like this, right, but over here this is also bearing an extra leaf like this, something like this, ek extra leaf hai saath mein, theek hai, bada ho sakta hai, chhota ho sakta hai, depends upon, right, but there is an extra leaf just apart from the calyx that is called as a bract, what do we call it as bract, okay, bract jo hoti hai wo flower ke base pe hoti hai, mujhe flower ke saath, thalamus ke saath, receptacle ke saath, ठीक है, वो छोटी हो सकती है, वो बड़ी हो सकती है, प्रॉपर ब्रैक्ट कवर करती है पूरा फ्लावर, कई बार कवर कर देती है ऑन ऑल द साइड्स, इतना बड़ा लीफ एक्स्ट्रा बना पड़ा होता है, ठीक है, सो दैट इज एक्स्ट्रा लीफ बट नॉट अ पार्ट ऑफ कैलिक्स, दैट इज ब्रैक्ट, ओके, इफ इट इज प्रेजेंट इट इज ब्रैक्टिएट, इफ इट इज एब्सेंट देन ई ब्रैक्टिएट, ई टर्म इज एडेड टू शो इट इज विदाउट ब्रैक्ट, ओके, गॉट इट, नाउ somewhere on the twig also, like let's say this is the main branch and from here the flower was arising, then yahan pe main branch pe kai bar kya hota hai ki jo leafy structure hai that may be present somewhere at the whole length, not at the axis, matlab ye pura axil mein bhi nahi hoga na hi pura flower ke paas, somewhere intermediate kahin pe bhi ek chhota sa leaf is tarah se aapko extra nazar aa raha hai, तो दैट इज कॉल्ड एज अ ब्रैक्टियोल, ओके, अगर तो बिल्कुल एक्सिल में है ये ब्रैक्टियोल है, अगर तो पूरा एक्सिल में है यहाँ पे लीफ, वो लीफ होता है क्योंकि लीफ की एक्सिल से ही फ्लावर्स अराइज करते हैं मोस्टली, ठीक है, तो यहाँ पे है तो वो लीफ है, समझ आ गया, लेकिन अगर उसकी फ्लावर की स्टॉक के ऊपर कहीं छोटा सा एक लीफ लगा हुआ, वेरी स्केली लीफ, स्मॉल लीफ, दैट इज नेल साइज लीफ हो सकता है, ठीक है, तो अगर छोटा सा लीफ लगा है तो वो ब्रैक्टियोल, गॉट इट, गेटिंग, राइट, सो दिस इज द ब्रैक्टियोल एंड इफ इट इज प्रेजेंट कॉल्ड एज ब्रैक्टियोलेट, ठीक है, तो ब्रैक्ट का प्रेजेंस हम क्या कहेंगे, ब्रैक्ट के जैसा ही ये ब्रैक्टिएट है वो ब्रैक्टियोलेट है, ठीक है, एंड फॉर इट्स एब्सेंस दिस इज कॉल्ड एज ई ब्रैक्टियोलेट, ई ब्रैक्टियोलेट, डन, सो दीज आर अ फ्यू टर्म्स कंसर्न विद द फ्लावर, नाउ कमिंग टू द वेरियस वर्ल्स, फॉर द वर्ल्स आर देयर, फॉर द फ्लावर द फर्स्ट वर्ल इज दैट ऑफ आउटर मोस्ट से इनर मोस्ट जाना है, आउटर मोस्ट कौन सा है, दैट इज कैलिक्स, दैट इज ऑफ सेपल्स, अब यहाँ पे हमें क्या चीज पढ़नी होती है फॉर कैलिक्स एंड करोला, कैलिक्स इज द आउटर मोस्ट followed by next that is corolla, calyx units are called as sepals, this is a whorl which is made by sepals, done, here first of all you will be telling the number, jo bhi type of flower aapne likha hai uske base pe aap iska number batayenge, if in the flower description you are writing it is five, oh sorry it is pentamerous, theek hai, to yahan pe aap sabse pehle yahan pe mention karenge five, theek hai, सेकेंड हम यूज करते हैं कि वेदर इट इज फ्यूज्ड और फ्री, पांच यूनिट्स तो हैं पर क्या ये फ्यूज्ड हैं या ये फ्री हैं, आपस में जुड़ी हैं, यूनाइटेड हैं या फ्री हैं, अगर तो ये फ्री हैं तो हम टर्म देंगे सेपल से
पॉलीसेपलस, दिस इज कॉल्ड एज पॉलीसेपलस, गॉट इट। नेक्स्ट इज इफ इट इज फ्यूज्ड यूनाइटेड वी कॉल इट एज गेमोसेपलस, ठीक है। सो सेकेंड चीज आप यहां पे क्या मेंशन करेंगे आफ्टर द नंबर, इधर ऑफ द टर्म्स, वी आर टू राइट द टर्म्स इन द डिस्क्रिप्शन ऑलवेज, वी वोंट राइट दैट द सेपल्स आर फ्यूज, इस तरह नहीं लिखना हमें, ठीक है। सेंटेंस नहीं लिखना, हमने टर्म लिखना है गेमोसेपलस, पॉलीसेपलस, ठीक है। तो फाइव नंबर के बाद क्या आता है, गेमो है कि पॉली, ठीक है। सेपल्स वाले तो सेपलस, पेटल्स वाले तो पेटलस, ठीक है। नेक्स्ट इज इसके बाद आप बताते हैं एस्टिवेशन, एस्टिवेशन जो होगा यानी गेमो पॉली लिखने के बाद फिर एस्टिवेशन बताते हैं, वो हम अभी करते हैं यहाँ पे आगे नेक्स्ट कंटिन्यू। पहले यही टर्म्स हमारी कोरोला में भी यूज होती हैं, कोरोला इज व्हाट, दैट इज अ वर्ल ऑफ पेटल्स, दैट इज अ वर्ल ऑफ पेटल्स, कलरफुल यूनिट्स ऑफ अ फ्लावर, अगेन सेम यू राइट द सेम मल्टीपल ऑफ फाइव इफ यू आर मेंशनिंग एज पेंटामेरस द फ्लावर्स, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे भी बताना है, लेकिन फ्यूज्ड के लिए हम टर्म क्या यूज करेंगे, इट इज गेमो पेटलस, ठीक है। अब ये पेटलस, ठीक है, और ऐसे ही अगर ये फ्री है तो पॉली पेटलस, राइट। सो सेम इज द टर्म यूज, ओनली यू हैव टू चेंज इट विद रिस्पेक्ट टू द पार्ट, राइट। सो दिस इज अ फ्यूज कंडीशन एंड अ फ्री कंडीशन। Similar term is used for tepals also. It is gamotepalus or polytepalus if they are not fused. It's gamotepalus in case of liliaceae, that is onion. Okay. Next is estivation. Third thing I told you about calyx and corolla. What we have to see is estivation. What is estivation? Yes, anyone? What is estivation? Yes, Diya. Anji Diya. The arrangement of sepals or petals in a floral bud with respect to other members in a same bud is known as estivation. Very good. देख के बोली है? No, sir. No, ma'am. Book तो नीचे है. हाँ, learn की है. Very good. शाबाश. Nice. This is the arrangement of the single units of a bud. That is sepals. अगर हम calyx की बात करें, what is the estivation of the calyx? ठीक है, अगर हम ये वाली बात करते हैं, तो calyx में किसकी placement होगी? सेपल्स की, ऑब्वियसली, है ना। सो दिस इज अ अरेंजमेंट ऑफ अ सिंगल यूनिट इन इट्स वर्ल्ड विद रिस्पेक्ट टू द अदर वर्ल्ड्स आल्सो, राइट। तो क्योंकि उनको अरेंजमेंट देना है, क्योंकि उनको वहां पे अरेंज होना है सिक्वेंशियल ऑर्डर में, वो ऑर्डर क्या है, वो तरीका क्या है, वो पैटर्न क्या है, इन अ फिक्स पैटर्न, दैट इज कॉल्ड एज अ एस्टिवेशन। ओके, सो इधर इट कैन बी द सेपल्स वर्ल्ड और द पेटल्स वर्ल्ड, बट द एस्टिवेशन टाइप्स आर सेम टू दिस, राइट। दिस इज फर्स्ट इज सिंपल, दैट इज वेल्वेज। What is valvic type of estivation? Anji? What is valvic type of estivation? It is when the units there, फिर से दिया ही आंसर पड़े देखनी है, बाकी सब लोग क्या सोते रहते हैं। हाँ जी दिया, when sepals and petals touch one another at the margin without overlapping shells. Without overlapping. They do not touch even, right? They may or may not be fused, क्योंकि वो free भी हो सकते हैं, अगर touch करेंगे तो वो free condition को obey नहीं करेंगे, ठीक है। So velvet is when there is no overlapping of the edges, no overlapping of edges of the units like sepals, ठीक है। तो ये क्या है, ये अगर circle में available है तो all the five units they are available just end to end like this. ओके, ये फाइव यूनिट्स आपको ये दिख रही हैं बीच में। अब सर्कल्स बनाएंगे विद द हेल्प ऑफ द कंपास, ओके। प्रैक्टिकल्स में ये चीजें आपको बनानी वो आएंगी, लेकिन अदरवाइज फॉर योर थ्योरी पेपर यू हैव ऑल द दिस व्हाट यू से एमसीक्यू, है ना। तो एमसीक्यूज में आपको हो सकता है कोई ऐसा पिक्चर बना के डायग्राम बना के दे दिया और आपसे पूछे कि व्हाट इज इट्स एस्टिवेशन, है ना। तो यहाँ मैच दिस एस्टिवेशन अलॉन्ग विद द करेक्ट मैच ऑफ इट्स एग्जाम्पल, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन जो है वो आ सकते हैं। So this is velvet,
no overlapping of the edges is there. They are present end to end. Second type is twisted. What is that twisted? When there is all the units are overlapping, the edges of all the units, they are overlapping one another, right? But in a fixed pattern, either clockwise or anti-clockwise. ठीक है, एक चीज यहाँ पे ध्यान में रखनी है, जो एस्टिवेशन होती है ये हमेशा नोटिस की जाती है बड कंडीशन में. ठीक है, जब फ्लावर खिल जाता है तब हमें इतनी अप्रोप्रिएट नजर नहीं आती, हम इन्वर्ट करके देखते हैं, है ना. लेकिन अगर बड होगा, जैसे ये यूनिट्स बंद है, ठीक है, अगर ये यूनिट्स बंद है, आपको प्रॉपर यहाँ से ही पता चल रहा है कि दीज आर फोर आउट एंड वन इज बीन ओवरलैप, वन इनर हो गया ना, मेरा थंब अंदर है. ठीक है, तो इस तरह की एस्टिवेशन जो है ये आपको पता लगेगी. ऐसे ही अगर आप ओवरलैपिंग सारी फिंगर्स की कर दोगे इस तरह से, तो आपको वो वन बाय वन बाय वन ओवरलैप नजर आएंगी. ठीक है, सो ये आपकी क्या है, बड में जब फ्लावर बंद होता है ऐसा. ठीक है, तो बड कंडीशन में ही अवेलेबल नजर आएंगी. सो ट्विस्टेड में क्या है, दिस इज, अगर आप कभी बड देखेंगे चाइना रोज का, तो आपको बहुत अच्छे से पेटल्स में नजर आएगी ये ट्विस्टेड कंडीशन. ठीक है, तो दिस इज फाइव यूनिट्स, बट ऑल द यूनिट्स दे आर ओवरलैप्ड, देयर एजेस आर ओवरलैप्ड बाय वन अनदर, दैट इज इन अ फिक्स्ड पैटर्न. सो फिक्स्ड पैटर्न मींस इधर रनिंग क्लॉकवाइज और रनिंग एंटी क्लॉकवाइज. ये अंदर हो गया, दिस इज गोइंग टू बी आउट. ये क्या हुआ, एक सेकेंड है, ट्विस्ट करना है इसको हमने, जस्ट अ सेकेंड. हाँ जी, ट्विस्टेड में ईच शुड बी ओवरलैप्ड लाइक दिस, तीन चार पांच, ये ट्विस्टेड. ठीक है, सो दीज आर ऑल ट्विस्टेड. यू कैन सी इफ द वन मार्जिन इज टुवर्ड्स इनर साइड, अदर आउटर, इनर आउटर, इनर आउटर, इनर आउटर, इनर आउटर. ठीक है, तो इस तरह से आपने इसको कंफर्म कर लेना है वेदर इट इज गोइंग गुड और नॉट, राइट, इन योर प्रैक्टिकल्स, बिकॉज यू पीपल आर हैविंग ओनली टू ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स. Maybe you can be asked only about that experiment, or maybe you can be given like ये चीजें आपको extra बनाने को भी बोली जा सकती है. ठीक है, write a note on estivation, ऐसा question भी आ सकता है, write a note on presentation and then you show it diagrammatically. ठीक है, practical है, practical में आपका 5 marks का practical का जो single experiment है, second is of I guess 4 marks or something, 4-4 के हैं दोनों या कुछ ऐसा है. तो जितने भी मार्क्स में हैं, अलॉन्ग विद द परफॉर्मिंग, अलॉन्ग विद द राइटिंग अप ऑफ दैट एक्सपेरिमेंट, यू कैन बी आल्सो गिवन एक्स्ट्रा क्वेश्चन फॉर राइटिंग अप. ओके, क्वेश्चंस भी आते हैं आपके प्रैक्टिकल में लिखने को, 11th में खासकर. ठीक है, प्रैक्टिकल में आपको लिख देना है ऑल्सो आंसर द फॉलोइंग. ठीक है, तो वहां पर आपको क्वेश्चन प्रोड्यूस कर दिए, रीजनिंग क्वेश्चन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. थ्योरी पेपर आप पहले दे चुके होंगे तो आपको ज्यादा टेंशन नहीं होगी कि प्रैक्टिकल में हमने लिखना कैसे. ठीक है, सो तैयारी उस तरीके से भी करना कि हमें सब्जेक्टिव भी देना है. ठीक है, ये नहीं है कि कल ऑब्जेक्टिव ही देना है, सब्जेक्टिव भी देना है, राइट. ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट थर्ड, दैट इज इम्ब्रिगेट, इम्ब्रिगेट एस्टिवेशन, इम्ब्रिगेट एस्टिवेशन. इन दिस देयर आर 3 units दैट विच आर आउट ऑफ द 5 units, अगर इम्ब्रिगेट में अरेंजमेंट है, आउट ऑफ 5 units one is totally inside of the wall, second one is totally outside of the wall, and the 3 units they show twisted nature. ठीक है, so imbricate that shows the arrangement in such a manner that there are 3 of the units showing twisted nature. ठीक है, twisted है, that is one inside, then another this way. ठीक है, ये twisted हो गया. अब 2 जो है वो पूरी तरह से, एक बाहर है पूरा और दूसरा पूरी तरह से अंदर है. ठीक है, दोनों मार्जिन्स मतलब उसके अंदर बाहर है, तो ये हमारा हो गया थर्ड वाला. सॉरी, ये 2 बाहर हो गए, एक मार्जिन इसका अंदर आना चाहिए टू शो द ओवरलैपिंग. सो दिस इज इट. ठीक है, इस तरह, तो ये अरेंजमेंट है, दैट इज इम्ब्रिगेट. इफ यू कैन सी हेयर, दिस इज फुली इनसाइड, है ना, दिस इज फुली आउटसाइड, द अदर्स आर हैविंग इनर आउटर, इनर आउटर, इनर आउटर. ठीक है, दैट इज दे आर शोइंग द इनर आउटर अरेंजमेंट, मीन्स ट्विस्टेड अरेंजमेंट. ठीक है, क्लियर, दिस इज इम्ब्रिगेट, व्हेन ओनली वन इनसाइड, ओनली वन आउटसाइड एंड द 3 ट्विस्टेड. एंड जब हम दूसरा केस देखते हैं, क्विंटेंशियल, दैट इज नॉट देयर इन योर बुक, बट वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर ऑल्सो,
क्विनक्यूशियल जो अरेंजमेंट है इसमें जो एस्टिवेशन होता है, यहाँ एक इन एक आउट है, लेकिन यहाँ पे क्विनक्यूशियल में क्या होगा, दो इन दो आउट एंड देन ओवरलैप. ठीक है, सो विल कंटिन्यू दिस टुमारो, क्विनक्यूशियल एंड द फर्दर वेक्सिलरी. फिर उसके बाद हम आगे प्रेजेंटेशंस पे जाएंगे एंड द फर्दर. ठीक है, सो एनी क्वेश्चन एनीवन हैविंग?